हेलो गाइस, मैं रणबीर सिंह। स्वागत है आपका रणबीर प्लस चैनल में। तो फ्रेंड्स, मैं इसकी अनबॉक्सिंग करूंगा। तो फ्रेंड्स, इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स, आज मैं अनबॉक्स कर रहा हूं डेल मल्टीमीडिया कीबोर्ड। ये 3 ईयर की वारंटी के साथ आता है। फ्रेंड्स, इसकी पैकिंग कुछ दबी दबी सी लगती है, तो इसे अनबॉक्स कर लेते हैं। फ्रेंड्स, ये इसके पीछे का लुक। फ्रेंड्स, बॉक्स को ओपन करते ही हमें यहाँ एक यूज़र मैनुअल मिलेगा, तो इसको साइड पे रखते हैं। फ्रेंड्स, ये रहा हमारा प्रोडक्ट। ये इसकी वायर है, USB वायर। ये भी काफ़ी लंबी लगती है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट करना ना भूलिएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल पे ऐसी ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस लाता रहता हूँ। फ्रेंड्स, आपको मेरी ये वीडियो कैसी लग रही है मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलिएगा। इसकी कुछ स्पेसिफिकेशंस बता देता हूँ। लाइक ये वॉल्यूम, म्यूट, लो, हाई, ये तो हर कीबोर्ड में होते ही होते हैं, बट ये मल्टीमीडिया कीबोर्ड है। लाइक ये नेक्स्ट, ये प्ले पॉज, ये प्रीवियस और ये मैग्नीफाई ग्लास। फ्रेंड्स, यहाँ 3 इंडिकेटर हैं और यहाँ ऊपर डेल की ब्रांडिंग। फ्रेंड्स, ये बहुत ड्यूरेबल है। मैं आपको ये सजेस्ट करता हूँ कि आप ये परचेज़ करें। ये मल्टीमीडिया कीबोर्ड है। तो फ्रेंड्स, बात करें इसकी बैक साइड की, तो यहाँ हमें 2 स्टैंड मिल जाते हैं, एक यहाँ और एक यहाँ। तो फ्रेंड्स, हमें यहाँ 6 रबर पैड्स मिलते हैं, जिससे हमारा ये कीबोर्ड स्लिप नहीं करता। फ्रेंड्स, ये कीबोर्ड ऑटोमेटिक है। इसमें कोई एप्लीकेशन नहीं होता जिसको हम इस पीसी में डालेंगे तो ये इसको डिटेक्ट करेगा। ये एकदम कनेक्ट हो चुका है और यहाँ हमें नोटिफिकेशन भी नहीं आया, क्योंकि ये ऑटोमेटिक है। इस कीबोर्ड को चेक कर लेते हैं। फ्रेंड्स, इसकी सारी कीज़ काम कर रही हैं, बहुत स्मूथ और एकदम परफेक्ट। फ्रेंड्स, मैं आपको म्यूज़िक चलाकर दिखा देता हूँ इसमें। तो फ्रेंड्स, ये जो स्पेस बार है, इसको क्लिक करके आप म्यूज़िक को पॉज प्ले कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जो वॉल्यूम का बटन है, इससे वॉल्यूम अप होगी। इससे वॉल्यूम लो और इससे वॉल्यूम हाई। तो फ्रेंड्स, ये म्यूट का ऑप्शन है। तो फ्रेंड्स, ये म्यूट हो चुका है। अनम्यूट, म्यूट। ये देखो। तो फ्रेंड्स, ये है कि ये वाला
10 सेकेंड्स आगे, ये वाला 10 सेकेंड्स पीछे, ये म्यूज़िक को 10 सेकेंड्स पीछे कर देता है। और ये वॉल्यूम अप, ये वॉल्यूम डाउन। तो फ्रेंड्स आप देख ही सकते हैं ये सारे फीचर्स वर्क कर रहे हैं अच्छे से। फ्रेंड्स मैं आपको इसकी एक बात सुना दूं कि ये जो साइड पे न्यूमेरिक कीज़ होती हैं ये भी पूरा वर्क करती हैं, आप देख ही सकते हैं। मेरी अनबॉक्सिंग वीडियोस कैसी लग रही हैं मुझे कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलिएगा। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।